हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ। काफ़ी सारे दोस्तों के मुझे कमेंट आ रहे थे कि जहाँ पे उन्हें इंस्टाग्राम पर जैसे वो कोई रील वीडियो देख रहे हैं, अगर उन्हें कोई रील वीडियो पसंद आ जाती है, ऑडियो जहाँ पे पसंद आ जाती है, वो भी चाहते हैं कि उसी रील वीडियो पर जहाँ पे वो अपनी रील क्रिएट करें जो ऑडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। लेकिन दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों को जहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है, जैसे ही वो जहाँ पे ऑडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, मतलब रील पे कोई और ऑडियो प्ले हो रही है और जहाँ पे कोई अलग आ जाती है ऑडियो, मतलब ओरिजिनल ऑडियो जहाँ पे नहीं मिल रही। दोस्तों, ये प्रॉब्लम क्यों आती है वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, साथ ही में मैं आपको सॉल्यूशन भी बताऊंगा कि कैसे आप जहां पे ओरिजिनल ऑडियो को सर्च कर सकते हैं और दोस्तों आप ओरिजिनल ऑडियो पर कैसे अपनी रील क्रिएट कर सकते हैं। वीडियो को दोस्तों एंड तक देखना, सिर्फ 2-3 मिनट की वीडियो है, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। बिना देर के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि ये प्रॉब्लम हमें क्यों देखने को मिलती है। होता क्या है दोस्तों, इंस्टाग्राम पर वही रील जहां पे वायरल होती है जो कि ट्रेंडिंग ऑडियो पे बनी हुई होती है। अब दोस्तों, जहां पे काफी सारे क्रिएटर्स करते क्या हैं, अगर उन्हें जहां पे इंस्टाग्राम पर कोई भी वायरल ऑडियो अगर मिलती है, यूज ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी रील जहां पे गैलरी से उठा के जहां पे ऐड कर देते हैं। उसके बाद जो कि ट्रेंडिंग ऑडियो है उसका वॉल्यूम जहां पे बिल्कुल डाउन कर देंगे एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और रील अपलोड कर देंगे। अब दोस्तों होगा क्या, जो कि बैकग्राउंड में जो ऑडियो होगी ओरिजिनल ऑडियो वो जहां पे ऐड हो जाएगी और जो कि वीडियो में ऑडियो है वही व्यूअर को सुनाई देगी। उसके बाद जहां पे जो ओरिजिनल ऑडियो है बैकग्राउंड वाली, वो व्यूअर को जहां पे सुनाई नहीं देगी क्योंकि उसका वॉल्यूम बिल्कुल जहां पे डाउन होगा। तो उसके बाद जहां पे जो ऑडियो होगी वही वाली प्ले होगी जो उन्होंने अपनी गैलरी में सेव की हुई है वीडियो के साथ। अब दोस्तों, आप जहां पे ओरिजिनल ऑडियो वही वाली पे कैसे रील क्रिएट कर सकते हो, आपको करना क्या है, उसी रील का आपको जहां पे लिंक कॉपी कर देना है। उसके बाद गूगल पर आकर आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम रील ऑडियो डाउनलोड। उसी रील का आपको जहां पे लिंक पेस्ट करके आसानी से आप ऑडियो डाउनलोड कर सकते हो और अपनी गैलरी की वीडियो के साथ ऐड करके किसी भी ऐप में, जैसे इनशॉट हो गया, आप उसको ऐड करके आसानी से सेव कर दें। उसके बाद रील के साथ जैसे ही आपकी ऑडियो वो वाली लग जाए तो उसके बाद आप जहां पे रील अपलोड कर दें, आपकी जो ऑडियो होगी ओरिजिनल ऑडियो क्रिएट हो जाएगी। कोई भी व्यूअर जहां पे अगर रील क्रिएट करने की कोशिश करेगा तो आपकी ओरिजिनल ऑडियो, आपकी रील सबसे ऊपर आएगी, ट्रेंडिंग में आएगी। जो भी रील उस ऑडियो पर दोबारा क्रिएट करेगा तो दोस्तों आपकी रील ऊपर आएगी, उसकी रील नीचे आएगी। ठीक है। अगर दोस्तों आपको उस ऑडियो का नेम पता है या फिर अगर कोई सॉन्ग है, आप आसानी से इंस्टाग्राम पर भी सर्च कर सकते हो। ऑडियो वाला ऑप्शन आपको भी जहां पे देखने को मिल जाता है। इस वीडियो में बस इतना है। फिर भी आपका कोई भी सवाल है या फिर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। थैंक यू।